Warm welcome again, my students of this academy. Chapter 2, parts of the sentence. And in this time, revision is going on. You already know that, students, right, class? So, the parts of the sentence. So, let's see about this chapter. So, a simple sentence has two main parts, subject and predicate. Okay, जो simple sentence होता है उसके two main parts होते हैं. कौन कौन से होते हैं? Subject होते हैं, predicate होते हैं. Subject क्या होते हैं and predicate क्या होते हैं, ये हम इसमें समझेंगे. Okay? And the subject of the sentence is the word that does an action or about which something is said. So, the predicate of the sentence consists of a number of words that express the action done by the subject or say something else about the subject. क्या होते हैं subject, क्या होते हैं जिसके बारे में हम बात करते हैं, predicate वो होता है जो कि आपका क्या होता है object होता है. Okay, let's see the subject. So, as mentioned above, the subject is the door of an action. It may be a single word or may have some words attached to. So, the words attached to the subject are determiner, adjective and adjective phrase. These words are called enlargement of the subject. Let's see what is the predicate. Predicate, we know that the predicate of a sentence states something about its subject. जो subject के बारे में बताता है उसको कहते हैं predicate. It has a number of words that include verb, object, enlargement of the object, okay, and complement if any. These words are called extension of predicate. Look at here in notes. In imperative sentence, the subject is generally understood as like help the poor, you help the poor, get out the class, you get out of the class, thank you, I thank you, welcome, we or I welcome you and we welcome you. Okay, so now listen, this is an imperative sentence. Okay, so here circle the subject and underline the predicate in each sentence. So you have to circle subject and underline the predicate. जो क्या है subject है उसमें आपको circle करना था और जो predicate है उसमें आपको क्या करना था, underline करना था. Okay, so the guitar is a stringed instrument. यहाँ पे subject कौन सा है, देखो guitar यहाँ पे क्या है subject है और बाकी सब क्या है यहाँ पे predicate है. तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, a stringed instrument, ये क्या आ जाएगा आपका predicate. Understood? Now let's see my house. तो house क्या है subject है and is in on a lonely road, ये पूरा आपका predicate हो गया. Shimla आपका subject है, is a hill station, predicate आ गया. India आपका subject है, is a peninsula, आपका predicate हो गया. Raw mango is used to make pickles. यहाँ पे देखो subject कौन सा है, कच्चे आम. तो raw mango क्या है यहाँ पे subject है. Okay, और किसके लिए use होता है, pickles बनाने के लिए. तो ये आपका क्या हो गया predicate. तो Jackson आपका प्रॉपर नाउन है, इज़ अ फेमस सिंगर एंड डांसर. किसी उसमें बात हो रही है पर्सन के लिए कि जैक्सन एक पर्सन है उसका, वो फेमस सिंगर एंड डांसर है. तो यहाँ पे जैक्सन क्या हो जाएगा आपका सब्जेक्ट है और इस फेमस सिंगर एंड डांसर आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे प्रेडिकेट. वी नीड टू ईट फूड टू ग्रो स्ट्रांग एंड हेल्दी. वी क्या आपका सब्जेक्ट कि हमें ज़रूरत है कैसे, ईट फूड टू ग्रो स्ट्रांग एंड हेल्दी. तो ये ईट फूड टू ग्रो स्ट्रांग एंड हेल्दी आपका क्या बन जाएगा प्रेडिकेट. द पिकॉक, पिकॉक यहाँ पे क्या हो जाएगा सब्जेक्ट है पिकॉक, इसके बारे में बात हो रही है ना, इज अ प्राउड बर्ड. ये क्या है, एक प्राउड बर्ड है. ओके, द सोलर सिस्टम इज मेड अप ऑफ 8 प्लैनेट्स. सोलर सिस्टम किससे बना है आपके, 8 प्लैनेट से बना है. ठीक है, सोलर सिस्टम क्या यहाँ पे सब्जेक्ट है, उसके बारे में बात हो रही है ना कि वो जो 8 प्लैनेट से बना है. एंड देयर इज क्वेश्चन मार्क ऑल्सो. लुक एट हियर, हियर हैज पुट क्वेश्चन मार्क लाइक द सोलर सिस्टम इज मेड अप ऑफ 8 प्लैनेट. क्या सोलर सिस्टम जो है 8 प्लैनेट से बना हुआ है, ये क्वेश्चन पूछ रहा है. सो सिट्रस फ्रूट्स आर रिच इन विटामिन. सिट्रस फ्रूट्स क्या होता है, खट्टा फ्रूट होता है ना जिसमें विटामिन सी होता है, सो उसे सिट्रस फ्रूट कहते हैं. ठीक है, तो यहाँ पे सिट्रस फ्रूट्स क्या है आपका सब्जेक्ट है जिसके बारे में बात हो रही है, आर रिच इन विटामिन. ओके, सो अंडरस्टूड व्हाट इज द सब्जेक्ट एंड व्हाट इज द प्रेडिकेट. सब्जेक्ट वो होता है जिसके बारे में हम बात करते हैं और क्या बातें करते हैं, वो आपका प्रेडिकेट होता है. लेट्स सी अबाउट दीज टेबल्स. ओके, सो स्टडी द सब्जेक्ट इन द प्रेडिकेट फ्रॉम द फॉलोइंग टेबल्स. लेट्स टेबल्स रिगार्डिंग सब्जेक्ट. अब देखो यहाँ पे पोजिशन ऑफ द सब्जेक्ट किसी तरह का, जैसे राम है ना सब्जेक्ट हो गया. प्रेडिकेट क्या है, जम्स क्यों कूदता है. बर्ड्स क्या है सब्जेक्ट. चर्प क्या है या चिर्प क्या है प्रेडिकेट. आई क्या है सब्जेक्ट. स्लिप क्या है प्रेडिकेट. दे क्या है सब्जेक्ट. प्लेट क्या है प्रेडिकेट. नाउ लेट्स सी नेक्स्ट टेबल टू. अ गर्ल
लाफ्ड. सो गर्ल क्या आपका मेन वर्ड हो गया और प्रेडिकेट आपका लाफ्ड हो गया, वर्ब हो गया. तो यहाँ पे सब्जेक्ट क्या है, ए हो गया. ओके, लेस एन आपका सब्जेक्ट हो गया, आउल मेन वर्ड हो गया आपका, फ्लू आपका प्रेडिकेट हो गया. यानी कि जो फर्स्ट वर्ड होता है वो आपका क्या होता है, सब्जेक्ट होता है. यहाँ पे द आपका सब्जेक्ट है, मेन वर्ड आपका मून हो गया. ठीक है, दिस डॉग, योर फादर, सम बॉय. सो यहाँ पे आप देख सकते हैं सब्जेक्ट क्या क्या है, ए एन द दिस योर सम. प्रेडिकेट देखिए, जितने भी वर्ब्स होंगे जो ऑब्जेक्ट होते हैं उनको क्या बोलते हैं, प्रेडिकेट कहते हैं. ओके, लेट्स सी नेक्स्ट वन. टेबल थ्री सब्जेक्ट क्वालिफायर में देखो सब्जेक्ट कौन कौन से, डिटरमाइनर आ गया आपका, एडजेक्टिव आ गया. अब डिटरमाइनर क्या होते हैं, डिटरमाइनर होते हैं ए, द, दीज, हर, सम, ये आते हैं डिटरमाइनर में. ओके, एडजेक्टिव होते हैं थिन, कनिंग, ब्यूटीफुल, एल्डर, नॉटी, ये क्या होते हैं आपके, एडजेक्टिव होते हैं. मेन वर्ड नाउन क्या होते हैं आपके, मेन वर्ड नाउन होते हैं आपके बॉय, क्रो, फ्लावर्स, ब्रदर्स, बॉयज. प्रेडिकेट वर्ब क्या होते हैं, रैन, फ्ल्यू, फेडेड, फेल्ड, क्वारल्ड. ओके, सो ये क्वारल्ड है आपका, यानी कि झगड़ा कराया, झगड़ा किया. ठीक है, तो यहाँ पे ये क्या आ जाएगा आपका, प्रेडिकेट वर्ब. ओके, लेट्स सी टेबल ऑफ फोर. डिटरमाइनर यहाँ पे फिर से देखिए, ए, द, दोज, हर क्या है, डिटरमाइनर है आपके. एडजेक्टिव आपको पता ही है, जब किसी क्या होती है क्वालिटी के बारे में बताया जाता है तो वो आपके क्या होते हैं, एडजेक्टिव होते हैं. ओके, सो इफ यू कैन एक्सप्रेस अबाउट एनी थिंग, ओके, लाइक क्वालिटी, सो दैट इज कॉल्ड अ एडजेक्टिव. सो दैट एडजेक्टिव इज ब्यूटिफुल, ओल्ड, प्रिटी, एल्डर. मेन वर्ड इज बर्ड, लेडी, फ्लावर्स, ब्रदर. एडजेक्टिव फ्रेज लुक एट हियर, सिटिंग इन द ट्री, विद अ स्टिक, इन द वास, इन मुंबई. प्रेडिकेट फ्ल्यू अवे, फेल डाउन, विद रेड, इज एन एक्टर. अंडरस्टूड? सो दिस इज अ टेबल फोर. अ ब्यूटिफुल बर्ड सिटिंग इन द ट्री फ्ल्यू अवे. The old lady with a stick fell down, those pretty flowers in the vase withered. Her elder brother in Mumbai is an actor. Let's see next table. What is the next table? Table 5. Look at here. अब यहाँ पे सब्जेक्ट देखो जिरंड भी होता है. ठीक है, जिरंड क्या होता है, जिरंड वो होता है जैसे कि जिरंड में जैसे जो आपका वर्ब होता है ना, जैसे वॉक हो गया, चलना. सो उसमें जब ing की फॉर्म लग जाती है तो उसे क्या बोलते हैं, जिरंड बोलते हैं. ओके, तो यहाँ पे देखिए कैसे होते हैं जिरंड, कैसे बनते हैं. वॉकिंग इज यूजफुल, यानी कि चलना क्या है, बहुत यूजफुल है. सीइंग मैंने देखना, यानी कि देखो आप क्या करते हैं, जैसे कि वॉक होता है कि आई वॉक, मैं चलता हूँ. ही वॉक्स कि वह चलता है. तो यहाँ पे चलना, ना का साउंड आ रहा है ना, तो यहीं से आपको समझना है कि जिरंड में ना लगता है. ओके, जैसे वॉकिंग, सीइंग, स्मोकिंग, स्विमिंग. सो हेयर वॉकिंग इज यूजफुल, चलना क्या है, यूजफुल होता है. ओके, एंड सीइंग देखना कि इज ब्लीविंग. ओके, स्मोकिंग इज हार्मफुल, स्मोकिंग क्या है, हार्मफुल है. स्विमिंग इज अ गुड एक्सरसाइज, स्विमिंग क्या है, एक जो तैरना है आपका एक गुड एक्सरसाइज. तो यहाँ पे ध्यान दीजिए, जहाँ पे जेरंड होता है उसके बाद इज लगता है. ओके, इज यूजफुल, इज ब्लीविंग, सीइंग इज ब्लीविंग. ओके, स्मोकिंग इज हार्मफुल, स्विमिंग इज अ गुड एक्सरसाइज. लेट्स सी सब्जेक्ट इन्फिनिटिव. अब देखो जैसे क्या होता है, जीरन में आईएनजी लगता है ना वर्ब के साथ, तो यहाँ पे इन्फिनिटिव में क्या हो जाता है, टू लगता है. ओके, यहाँ पे आईएनजी नहीं लगेगा, यहाँ पे टू लगता है. पहले टू लगेगा, फिर आपकी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगेगी. ओके, लेट्स सी टू आर. प्रेडिकेट क्या आएगा, इज ह्यूमन. टू फॉरगिव इज डिवाइन. टू स्विम, तैरना ही हो रहा है, इसका मतलब ना आ रहा है, बट आपको इन्फिनिटिव में क्या करना होता है, टू को आगे पुट करना होता है. ओके, सो टू स्विम इज अ गुड एक्सरसाइज, टू स्मोक इज हार्मफुल, टू वॉक इज यूजफुल, टू सी इज टू ब्लीव. तो यहाँ पे आपको देखो वर्ब के बाद इज पुट करना है. ओके, अब पहले आपका टू आ जाएगा. ध्यान दीजिएगा, जीरन में आपको आईएनजी पुट करना है और वहाँ पे आपको टू नहीं लगाना है. टू आपको कब लगाना है, इन्फिनिटिव में बिफोर द वर्ब. अंडरस्टूड? नाउ लेट्स सी नेक्स्ट. लाइक टू सी इज टू ब्लीव. सो सब्जेक्ट इन प्रेडिकेट लुक एट हियर, इट, इट, देयर, देयर. लाइक इट इज वेरी कोल्ड टुडे, इट वॉज वेरी हॉट येस्टरडे. देर आर 45 बॉयज इन द क्लास, देर इज नो बॉडी, नो बडी हियर. यहाँ पे जो है कोई नहीं है, नो बडी मीन्स यहाँ पर कोई नहीं है. अंडरस्टूड? सो रिमेंबर दिस थिंग, इन जीरन यू हैव टू यूज आई एन जी ऑल्सो, इन यू हैव टू एड आई एन जी इन वर्ब फर्स्ट फॉर्म. ओके, एंड देन यू हैव टू यूज इज ऑल्सो. ओके, लाइक वॉकिंग इज यूजफुल, रीडिंग इज यूजफुल. ओके, राइटिंग इज यूजफुल लाइक दिस. ओके, एंड इन्फिनिटिव टू रीड इज यूजफुल, टू राइट इज यूजफुल लाइक दिस. ओके, या टू राइट इज अ गुड हैबिट लाइक दिस.
लेट्स सी नेक्स्ट वन डिवीजन ऑफ द प्रेडिकेट. अब प्रेडिकेट के क्या डिवीजन और के डिवीजन का मतलब आप समझ गए, यहाँ पे डिवाइड करना होता है. ठीक है, एज अ सब्जेक्ट डिवाइडेड इनटू डिफरेंट पार्ट्स में, जैसे सिमिलरली द प्रेडिकेट इज ऑल्सो डिवाइडेड इनटू डिफरेंट पार्ट. स्टडी द फॉलोइंग टेबल्स केयरफुली. यहाँ पे देखो सब्जेक्ट में क्या है, रीना है, वर्ब में आपका गेव है. गेव देखो ध्यान से, ये वर्ब की सेकेंड फॉर्म आ रही है यहाँ पे. ओके, यानी कि पास्ट टेंस की बात करो. ऑब्जेक्ट देखिए यहाँ पे क्या, इनडायरेक्ट में हर है, ऑब्जेक्ट डायरेक्ट में अप पेन है. अब देखिए, रीना गेव हर अ पेन, रीना ने दिया अपना एक पेन. माय ब्रदर सेंट मी, मेरे ब्रदर ने मुझे भेजा एक लेटर. ओके, सी टीचर्स अस इंग्लिश, वह क्या इंग्लिश पढ़ाती है. ध्यान दीजिए, तो पहले वाला वो जो वर्ड है आपका सेंटेंस है वो आपका किस में है, पास्ट में, पास्ट इंडेफिनिट में. सेकेंड ऑल्सो पास्ट इंडेफिनिट एंड सी इज सी टीचर्स, दैट मीन्स प्रेजेंट इंडेफिनिट. ओके, सो सी टीचर्स अस इंग्लिश. रोहित शोड यू हिज बुक, शोड क्या आपका सेकेंड फॉर्म. ओके, ये भी आपका पास्ट है. रोहित शोड यू हिज बुक, उसने अपनी बुक मुझे दिखाई. ठीक है, तुम्हें दिखाई, सॉरी. ओके, लेट्स सी नेक्स्ट वन. ओके, नेक्स्ट इज टेबल टू. सोनम गेव अ पेन टू हर, सोनम ने दिया अपना पेन उसको. ओके, माय ब्रदर सेंट अ लेटर टू मी, मेरे ब्रदर ने मुझे लेटर भेजा. सी टीचेस इंग्लिश टू अस, वो मुझे इंग्लिश पढ़ाती, हमें इंग्लिश पढ़ाती. आई प्रॉमिस्ड ऑल हेल्प टू माय फ्रेंड. ओके, तो ये देखिए यहाँ पे जितने भी आपके गेव हो गया, सेंट हो गया, प्रॉमिस्ड हो गया, कॉल्ड हो गया, एक्सेप्ट टीचर्स को छोड़ के. ओके, ये सारे आपके क्या है, आपके पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंसेज हैं. और यहाँ पे जो सी टीचर्स इंग्लिश टू अस, ये आपका क्या है, फैक्ट है. और ये आपका क्या है, प्रेजेंट इंडेफिनिट है. ओके, लेट्स सी टेबल नंबर थ्री. प्रिया स्टार्टेड क्राइंग, स्टार्टेड क्राइंग. आई हेट वेटिंग एट बस स्टॉप्स. प्रीति enjoyed playing with children. My brother loves reading novels. यहाँ पे देखेंगे आप वर्ब है ना, प्रिया started crying. प्रिया ने रोना शुरू कर दिया. रोना आ रहा है ना, crying है ना, ना आ रहा है crying, रोना. सो प्रिया ने रोना शुरू कर दिया. Started means क्या होता है, शुरू कर दिया, that is a past. I hate, hate का तो hate ही होता है. I hate waiting at bus stop. No, hated होता है, but I hate waiting एट बस स्टॉप में, वहाँ पे बस का वेट करना था. ओके, प्रीति इंजॉयड प्लेइंग विद चिल्ड्रन. प्रीति ने इंजॉय किया प्लेइंग विद चिल्ड्रन, बच्चों के साथ खेलना. माई ब्रदर लव्स रीडिंग नॉवल्स, मेरे भाई को जो है बुक पढ़ना पसंद है, नॉवल्स पढ़ना पसंद है. और मुझे नफरत है वेटिंग एट बस स्टॉप, यानी कि बस का वेट करने से. ठीक है, बस स्टॉप्स में वेट करने से मुझे नफरत है. तो आई हेट वेटिंग एट बस स्टॉप, ये आपका फैक्ट है. ओके, लेट्स सी टेबल नंबर फोर. गर्ल्स लव टू सिंग. ओके, गर्ल्स इज अ प्लूरल वर्ड, दैट इज कम हियर ओनली वर्ब फर्स्ट फॉर्म. इफ देयर ओनली गर्ल, सो गर्ल लव्स टू सिंग. ओके, दे वांट टू गो नाउ. चिल्ड्रन लाइक टू प्ले. योर ब्रदर प्रॉमिस्ड टू हेल्प मी. अगेन प्रॉमिस, दैट मीन्स पास इनडेफिनिट. सी विशेस टू राइज हायर इन लाइफ, दैट इज अ प्रेजेंट इनडेफिनिट. सी विशेस टू राइज हायर इन लाइफ. सो ऑब्जेक्ट देख लीजिए यहाँ पे, लेकिन ये कैसे इन्फिनेटिव है, क्योंकि टू टू लग रहा है ना. अब यहाँ पे देखिए जीरंड है ना, जीरंड में यहाँ पे क्या लगा है, आई एन जी, क्राइंग, वेटिंग, प्लेइंग, रीडिंग. अंडरस्टूड? या सो लेट्स सी टेबल नंबर फाइव. सब्जेक्ट द क्लास इलेक्टेड मनीष मॉनिटर. यहाँ पे कॉम्प्लीमेंट नाउन आ रहा है. कॉम्प्लीमेंट नाउन नाउन फ्रेज को कहते हैं. ओके, या तो कॉम्प्लीमेंट नाउन बोलिए, नाउन फ्रेज बोलिए. ओके, सो द क्लास इलेक्टेड मनीष मॉनिटर. द मिस्टर विक्रांत नेम्ड हिज हाउस चौहान भवन. दे चूज मनोज देयर लीडर. वी कॉल आर डॉग टाइगर. ओके, सो दीज आर कॉल कॉम्प्लीमेंट नाउन और नाउन फ्रेजल. ओके, सो अंडरस्टूड. लेट्स सी नेक्स्ट वन. व्हाट इज द नेक्स्ट वन? या हियर. सो देन टेबल सिक्स इज योर सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट एडजेक्टिव एडजेक्टिव फ्रेज पास पार्टिसिपल. सो वी थिंक हम सोचते हैं इट नेसेसरी है. सी कीप्स हर क्लोज क्लीन. हिज लेटर मेड मी वॉरिड. द जज फाउंड मंगल गिल्टी. द प्रिंसिपल थिंग्स अपियॉन वेरी ऑनेस्ट. तो यहाँ पे देखिए कुछ वर्ड आपके कैसे हैं,
वर्ब के सेंस से आपको पता चल जाएगा कौन सा आपका पास्ट टेंस का सेंटेंस है, कौन सा आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट का सेंटेंस है. ओके, अब यहाँ पे कॉम्प्लीमेंट जो फ्रेजेस होते हैं, जो एडजेक्टिव, देखो नेसेसरी हो गया, वरीड हो गया, गिल्टी हो गया, वेरी ऑनेस्ट हो गया, ये सब आपके किसी के एडजेक्टिव आ रहे हैं, कुछ आपके यहाँ पे फ्रेज हो रहे हैं. ठीक है, लेट्स सी नेक्स्ट वन. सब्जेक्ट वर्ब टू बी कॉम्प्लीमेंट. अब देखो सब्जेक्ट तो पता ही है आपको, दिस होता है, माई फादर, वी, आई, सी, दे, जो आपका बिफोर द वर्ब होता है उसको क्या कहते हैं, सब्जेक्ट बोलते हैं. ओके, एंड वर्ब आपको पता है इज, आर, एम, वॉज, वर, दीज ऑल आर वर्ब. ओके, नाउ लेट्स सी नेक्स्ट वन. कॉम्प्लीमेंट नाउन देखिए क्या होते हैं. कॉम्प्लीमेंट नाउन से अब वॉच हो गया, अब डॉक्टर होगा, स्टूडेंट हो गए, नाउन ही तो होते हैं आपके, जिनको इनको देखो, इनको कॉमन नाउन भी बोलते हैं ना, इसी को देखो, अ वॉच, अ डॉक्टर, स्टूडेंट्स, अ टीचर, नर्स, सोल्जर. ओनली वॉच, डॉक्टर, स्टूडेंट्स, टीचर, नर्स, सोल्जर, ये सब क्या होते हैं, कॉमन नाउन होते हैं, और इनको क्या बोलते हैं, कॉम्प्लीमेंट नाउन बोलते हैं जब ये यहाँ पे इनके साथ यूज होते हैं. ओके, दिस इज अ वॉच, माई फादर इज अ डोर, my father is a doctor, we are students, I am a teacher, she was a nurse, they were soldier. Okay, let's see table number 8. सब्जेक्ट में देखो नेम आ गया पूनम, आई, वी, अभिषेक, द गर्ल्स. वर्ब में देखिए इज, एम, आर, वॉज, वर, अकॉर्डिंग टू द सब्जेक्ट एंड अकॉर्डिंग टू द सेंटेंस एंड अकॉर्डिंग टू द सब्जेक्ट आल्सो. एंड कॉम्प्लीमेंट देखिए ब्यूटीफुल एडजेक्टिव आ रहे हैं, ये वो तो पहले नाउन थे, वो कॉम्प्लीमेंट नाउन थे आपके, यहाँ पे एडजेक्टिव है, देखिए ब्यूटीफुल हो रहा है, रिच हो रहा है, हैप्पी हो रहा है, ऑनेस्ट हो रहा है, सेड हो रहा है. तो ये क्या होते हैं, एडजेक्टिव होते हैं, ये क्या दिखाते हैं, क्वालिटीज. देखिए यहाँ पे पूनम इज ब्यूटीफुल, यहाँ पे पूनम की क्वालिटी बता रहा है कि वो ब्यूटीफुल है. I am rich, मैं धनी हूँ, that means मैं rich हूँ, तो rich आपकी quality है. okay, इस टाइप से मतलब दिखा रहा है, show करना. अब let's see next one table, predicate 9 table, subject, what to be, compliment, adverb, adverbial phrase. So subject again, the books, they, see, Aman, these are subject. Verb to be, that to be means होना, like are, were, is, was. Compliment देखिए यहाँ पे adverb. Adverbial phrase, on the table, in the playground, here, there. So the books are on the table. Books कहाँ हैं, table पर हैं. तो the books are, books है ना, plural आ गया, so are आ गया, on the table. They were in the playground. वो कहाँ हैं, playground में थे. Okay, थे. Were is past tense. Past continuous में लगता है ना, were, was. She is here. वो यहाँ पर है, that is a present. Aman was there. Aman वहाँ पर है. Okay. So this is simple tense, simple past, simple present. Okay, let's see next one. What is the next one here? Okay, it's over class. I hope you all students have revised this chapter carefully. Okay, and you have to do also. Okay, beta. And lesson one thing. I hope your all students have done this work. And again, you have to repetition about this work. Okay, circle the subject, underline the predicate in each sentence. And also make some questions, make sentences about this chapter. Okay, class. Okay, students. Okay. So I hope this is clear for you. And go through about this chapter. Okay, we will meet on next video.